तो हंत बक्त हो बर्नोल है क्या नहीं है तो लगा लेना खरीदने की तुम्हारी औकात नहीं है फ्री में बर्नोल अवेलेबल हो जाएगी वैसे बर्नोल का स्टॉक खत्म हो जाएगा अगर वीडियो पूरा सुनोगे तो एक बात माननी पड़ेगी प्रधानमंत्री साहब ने पहले ही बोला था भाई और बहनों मेरा सहयोग करना कच्छे वाले दिन आएंगे लेकिन इस मीडिया ने गलत प्रचार किया मीडिया बोली अच्छे वाले दिन आएंगे बताया था अगले ने तो पहले ही कहा था कच्छे वाले दिन आएंगे अगले ने पहले ही बोला था कि मैं तो चौकीदार हूँ चौकीदार ही जो भी है सबको पता है कहने की जरूरत नहीं है कितना बड़ा पुनौती है एक तरफ जिसको दुनिया बोलती है स्टैंड अप कॉमेडियन बोल रही है।, है ना ये सो नाटू चिंटू मिंटू मिंटू चिंटू मिट्टू का तो कुछ कर नहीं पाया ट्रंप। अब दुनिया भर के नेता क्या क्या बोल रहे? ट्रंप क्या बोल रहे खुद रहा है ट्रंप बोल रहा है मुलाकात में कई बातें सामने आई लेकिन राष्ट्रपति जलेंस की शांति के लिए तैयार तो नहीं है क्योंकि अमेरिका इसमें शामिल है मुझे कोई फायदा नहीं चाहिए मैं सिर्फ शांति चाहता हूं उन्होंने अमेरिका का अपमान किया है अगर वो शांति चाहते हैं तो यहां वापिस आ सकते हैं वापिस बुलाने के लिए तैयार है ट्रंप सोच कर देखना क्योंकि अब युद्ध से कोई समाधान नहीं निकलता और ये शांति शांति इसको इसको अपना फायदा फायदा चाहिए फायता चाहिए इसको पता है यूक्रेन के पास कितना खजाना है उसके ऊपर नजर है दूसरी तरफ ये का तो कुछ कर नहीं पाया व्लादिमिर जलंसकी ने कहा उस ये बोल रहा है ट्रंप बोल रहा है अमेरिका के लोगों का अपमान किया शुक्रिया अमेरिका शुक्रिया आपके समर्थन के लिए शुक्रिया इस दौर के लिए शुक्रिया अमेरिका राष्ट्रपति कांग्रेस और अमेरिकी जनता सिर्फ और सिर्फ शांति चाहता है और हम उसी के लिए काम कर रहे हैं ने जस्टिन ट्रूडो कनाडा के प्रधानमंत्री तीन साल में यूक्रेन साहस और जवाबी कार्रवाई के साथ मुकाबला कर रहा है उनकी लड़ाई लोकतंत्र आजादी और संप्रभुता के लिए है यह एक ऐसी लड़ाई है जो सबके लिए मायने रखती है और हम यूक्रेन के साथ हैं ये जस्टिन ट्रूडो एम मैक्रो हमें उन लोगों का सम्मान करना चाहिए जो शुरू से ही लड़ रहे हैं मुझे लगता है हमने तीन साल पहले रूस के आक्रमण के दौरान यूक्रेन की मदद करके सही किया था और ऐसा करते रहेंगे ये है भाई फ्रांस के राष्ट्रपति वो बोल रहे हैं, हम यूक्रेन के साथ हैं लेकिन एक था जो पूरी जलालत से पता नहीं इसीलिए बोलते हैं कणपट नेता पूरे देश के लिए बोझ बन जाता है पता नहीं कहाँ कहाँ साइन करके आ गए साइनों का रिजल्ट देखना तो कुछ नहीं कर पाए लेकिन फकीरानंद महाराज चिंटू मिंटू के पिताजियों को ऐसा हाल कर दिया कि जिंदगी भर याद रखेंगे राष्ट्रपति और यूक्रेन के हमारे साथियों आप अकेले नहीं हैं। पेट्रो सांचेज प्रधानमंत्री स्पेन यूक्रेन स्पेन आपके साथ है यूक्रेन स्पेन आपके साथ खड़ा है जोनास गर्स्टोर प्रधानमंत्री नॉर्वे इस संघर्ष में यूक्रेन और स्थायी शांति के पक्ष में है मतलब दुनिया के बड़े बड़े नेता यूक्रेन के साथ खड़े डोनाल्ड ट्रंप ने देख लिया भाई अब तो कहानी उल्टी पड़गी कहानी उल्टी पड़गी अभी इनसे समझौता करने में ही फायदा है यूक्रेन के साथ और वो करेंगे समझौता अभी तक तो वो बोल रहा था जो भाषा बोल रहा था ठीक था जिसने अपने करियर की शुरुआत एक स्टैंड अप कॉमेडियन के रूप में से की थी वो आज विश्व की दो महाशक्तियों को खून के आंसू ला रहा है ने व्हाइट हाउस में जो रवैया दिखाया इसे ही बोलते हैं घर में घुसकर लाल दिखाना वरना तो कुछ तो कुछ कुछ चूरमा चूरमा सुरमा बोल नहीं सकते घोषित उस जगह पर खिशियानी हंसकर लालत झेलते हुए वापिस अपनी सल्तनत में लौट आए वैसे इस घटना के बाद दुनिया भर के बहुत सारे जानकार ये बोल सकते हैं कि ये इंसान इतनी बड़ी महाशक्तियों से लड़कर अपने देश का नुकसान कर रहा मगर इतिहास में लिखा जाएगा यूक्रेन की सत्ता में एक ऐसा योद्धा आया था जिसने ना तो अपने आत्म सम्मान का सौदा किया और ना अपने देश को अमेरिका रूस के सामने झुककर शर्मसार किया बल्कि ताकतवर दुश्मनों की आंखों में आंखें डालकर जवाब देता रहा एक चूरमा और था भाई ये नहीं पता वो कहां कहा साइन करके आया ट्रंप ने फिर बयान दे दिया बोला डबल टैरिफ लगाऊंगा इंडिया के ऊपर उनके पास पैसा बहुत तो है बोला डबल टैरिफ लगाऊंगा जलेंसकी का तो कुछ कर नहीं पाए अब सब सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता था यहाँ पे कि यूक्रेन की जनता क्या बोल रही है जलेंसकी के बारे में ये आपको पता होना चाहिए जब एक बार दुर्नेता आपको मिलता है ना तो उसकी जनता क्या बोलती है यह सबको पता है ट्रंप और जो उपराष्ट्रपति थे बेंस बेंस के साथ तीखी बहस करके आया था भाई जलेंसकी तीखी बहस हुई थी ट्रंप और बेंस बहस बहस के बाद जलेंसकी को यूक्रेन की मीडिया और लोग कैसे देख रहे हैं यूक्रेनी विश्लेषक ब्लॉगर्स ने क्या कहा यूक्रेनी ब्लॉगर इवानो कहते हैं आखिरकार यूक्रेन को आज सब्जेक्टिविटी हासिल हो गई हमारे लिए आसान नहीं होगा लेकिन यह कभी आसान था भी नहीं वो कहते हैं हम किसी को हमारे चेहरे पर थूकने नहीं दे सकते भले ही कोई भी ऐसा करने की कोशिश करे बिल्कुल सही पित्रो सुकुल्ले पूर्व पत्रकार है जिन्होंने बाद में सेना ज्वाइन कर ली उन्होंने राष्ट्रपति जलेंकी की तारीफ की और कहा यूक्रेन के साथ चलना आसान नहीं और यूक्रेन में यूक्रेन के पास सबसे मजबूत सेना है सबसे ताकतवर और सबसे रचनात्मक लोग और एक राष्ट्रपति जो हिम्मत वाला है वो कहते हैं अब और जोकर खुद अपनी उन्हें निजी तौर पर जान चुके या तो आप यूक्रेन का सम्मान करें जो कीमत हमने चुकाई है उसका सम्मान करें या फिर हम तथ्यों को आपके सामने लाएंगे आप झुका नहीं सकते एक अन्य लिखा राष्ट्रपति को अब घर लौट आना चाहिए उन्होंने लिखा वक्त है यूरोप से बात करने का अमेरिका में अब कोई नहीं जिससे बात की जा सकती है लवीव के गवर्नर मैक्सिम ने कहा, वाशिंगटन में जो होता है मैं उस पर नजर रखता हूं इंग्लैंड में एक थे रिचर्ड शेर के जिगरवाड़ा और हमारे पास है शेर के जिगर एक हमारे पास भी है भाई छेल छेल ये बात अलग है कि भेटिए के ऊपर शेर की खाल पहन आदि थी या पता नहीं कुछ

वो छेल भी गया था वहां पे वो छेल गया ना पता नहीं कहां कहां तो साइन करवा लिए जो कि अब भुगतेंगे अप्रैल में शुरू हो रहा है ड्रो मत ये मार्च तो तुम्हारा जैसे तैसे निकल जाएगा लेकिन अप्रैल में टैरिफ शुरू हो रहा है अमेरिका का उसका कोई समाधान है तुम्हारे पास समाधान है क्या तुम्हारे पास कोई कोई समाधान नहीं है कोई भी समाधान नहीं है क्यों नहीं है पता है क्योंकि तुम्हारे को ऐसे झटके देने वाला ट्रम्प तुम याद रखोगे जिंदगी भर याद रखोगे जिंदगी भर दूसरी तरफ यूक्रेन की जनता अपने राष्ट्रपति के साथ खड़ी है या के चिंटू मिंटू खड़े हैं भाई दिक्कत क्या चिंटू मिंटू अपने पापा के साथ खड़े हैं सुबह शाम गोबर खाएंगे और नारे लगाएंगे आएगा तो पापा ही बेजती तो ही बेजती करवाते रहो और चलते रहो और सेना में शिरकत कर चुके अलेक्जेंडर अरोनेस्त ने कहा कोई चाहे जो कुछ भी कहे हमारे राष्ट्रपति लोहे की तरह मजबूत हिम्मत वाले हैं वो देश के हितों की रक्षा करना जानते हैं जलेंसकी के समर्थन में पोस्ट करने वाले ब्लॉगर मिखालोई ने कहा, आज एक ऐतिहासिक दिन है जो दिखता है धरती के, के सबसे ताकतवर व्यक्ति के सामने भी अपना सर ने झुकाने का ताकत दिखाई दूसरी तरफ वहां पर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति है, है। दूसरे ने बोला बोले, बोले आप सूट क्यों नहीं पहनते बोला यहां पर भी एक भिखारी आया था दस लाख का सूट पहन के वो झुक कर चले आ गया बोले मैं बगैर सूट पहनने भी नहीं झुकूंगा चाहे मेरे को कितने सस्ते कपड़े पहनने पड़े लेकिन झुकूंगा नहीं डायलॉग तो याद है ना झुकेगा नहीं हाँ वही लेकिन झुकेगा एक पुष्पा झुक जाता कहीं भी झुक जाता है आदत हो चुकी है ना झुकने की मुसलमानों के बड़े बड़े नेता उनके सामने झुक जाता है रूस के सामने भी झुक गया दूसरी तरफ ट्रंप ने रूस की गे चर्ता कर ली भाई चाइना हमारे को दबाएगा चाइना के खिलाफ यूज करना चाहता था बिचव गलू को बिचव गुरु यूज हो गया यूज हो गया वैसे हम चीन के विरोध करेंगे लेकिन सबसे ज्यादा व्यापार हम चीन से करेंगे क्योंकि चीन भी तो दबा रहा है ना चीन भी दबा रहा तो है और के हुर करना आप लोग अपनी राय इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत्यकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और आइकन को जरूर दबाना दोस्तों बात आकर सच की करेंगे सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आखो वही गुरु जी का खालसा वही गुरु जी की फतेह